बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप तमाम दोस्तों अब आप खैर वाफियत से होंगे। खान जी गोट फार्म डेरा गाजी खान से मोहम्मद इमरान बात कर रहा हूँ मेरे दोस्त। रब्ता नंबर 0315 670 3674। कॉल भी इसी नंबर पे, व्हाट्सअप भी इसी नंबर पे। मेरे दोस्त आज दो बकरियों का सेट है। एक माशाल्लाह मक्खी चीनी बिल्कुल गब्बन तैयार बकरी मेरे दोस्त, और दूसरी कामोरी। पाकिस्तान की टॉप 3 नस्लें और कामयाब 3 नस्लें हैं मेरे दोस्त। सबसे पहले आप दोस्तों से वही रिक्वेस्ट है कि जिससे भी जानवर खरीदो पहले वीडियो कॉल पे जानवर देखो, बंदा देखो। हर बंदे को पैसे ना भेजो मेरा दोस्त। कोई आपको आईडी कार्ड भेजे, कोई अपनी तस्वीरें भेजे, पहले आप वीडियो कॉल करो, बंदे को देखो और जानवर देखो। उसके बाद अगर आपको वो बंदा आपके शहर का जामिन देता है तो फिर उससे जानवर खरीदो, क्योंकि आजकल बहुत ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है मेरे दोस्त। दो बकरियों का सेट है, एक मक्खी चीनी और कामोरी। दो बकरियों की जो फाइनल प्राइस है मेरे दोस्त 90,000 रुपया फाइनल प्राइस है इनकी। एक एक बकरी को आपको अलग अलग करके दिखा देता हूँ। माशाल्लाह बकरी देखें और क्वालिटी देखें। पाकिस्तान की टॉप तरीन नस्ल और बेहतरीन कलर के अंदर माशाल्लाह इसका चड्डा चेक करें, बिल्कुल सोने के नज़दीक है मेरा भाई। बकरी माशाल्लाह खूबसूरत है। और इसी तरह मैं आपको दूसरी बकरी भी चेक करा देता हूँ कामोरी नस्ल की। ये नंबर 2 पे मेरा दोस्त चेक करे, माशाल्लाह ये भी सोने के नज़दीक है मेरा भाई। थान चड्डा बना रही है और माशाल्लाह ओरिजिनल और पाकिस्तान की टॉप तरीन नस्ल। दोनों बकरियां माशाल्लाह खूबसूरत और ओरिजिनल मेरा भाई। सर्दी गर्मी बर्दाश्त करने वाली बकरियां हैं और इंशाल्लाह फाइनल प्राइस 90,000 दोनों का मेरे दोस्त। दोनों बकरियां मेरे दोस्त खूबसूरत प्रिंट में और अच्छी क्वालिटी वाली बिल्कुल ओरिजिनल चीज़ है मेरे दोस्त। आप वीडियो कॉल करेंगे ये बकरियां आपको दिखा दूंगा और लोकेशन डेरा गाजी खान है। इंशाल्लाह आप कॉल करेंगे तो अपना ये आपको चेक करा दूंगा बकरियां। और मेरा यूट्यूब चैनल खान जी गोट फार्म की जो लिंक है ना, मैंने कमेंट्स में वो भी लिख दिए, आप देख लेना। हमारा चैनल भी तकरीबन 1100-1200 वीडियो लगाई हुई है मैंने दोस्तों। और अगर आपको ये बकरियां लेनी है मेरे भाई तो जल्दी कॉल करो। इंशाल्लाह ये दोनों बकरियां मैं आपको सिर्फ और सिर्फ जो है 90,000 में दे रहा हूँ मेरा भाई, दोनों बकरियां।